Hello students, how are you? Today we have to start the next part of a plant, that is flower, okay? जिसे फूल हम कहते हैं, ठीक है? So before starting the flower, we have to revise the previous lecture in short, okay? What we have taken in last lecture, we have completed the part of the plant, third part of the plant, that is leaf, बराबर है? Leaf जिसे पर्ण बोला जाता है या पान, पेड़ का जो पत्ता है, जैसे लीफ. जनरली द लीफ ऑफ प्लांट्स आर ग्रीन इन कलर ड्यू टू द फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्लोरोफिल ए. मोस्ट ऑफ द प्लांट लीव्स ग्रीन इन कलर एंड द मेन फंक्शन ऑफ लीफ इज द मेन फंक्शन ऑफ लीफ इन प्लांट्स इज टू प्रिपेयर देयर ओन फूड इन द स्टोमेटल रीजन ऑफ लीफ. इज इट क्लियर? स्टोमेटा में जो है, प्लांट के लीफ में स्टोमेटा होता है, अ साइट वेयर फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस विच इज स्टोमेटा इन द लीफ. लीफ में जो स्टोमेटा होता है, वो स्टोमेटा में साइट है, प्लेस है, जगह है जहाँ पे प्लांट में फूड मैन्युफैक्चर की प्रोसेस होती है. बिकॉज प्लांट्स आर ऑटोट्रॉप्स, इट मीन्स प्लांट्स कैन मेक देयर ओन फूड इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड क्लोरोफिल. For this process, they require some raw materials like carbon dioxide they get from the air through the tiny pores which are present on the edge of leaf. बराबर है? Leaf के edges पे जो tiny, very small pore होते हैं, वहाँ से carbon dioxide entry करता है from atmosphere as a raw material for photosynthesis process. Then, water is also raw material for photosynthesis. It comes from the roots, okay? It comes from the roots and then in presence of sunlight, it means that during daytime photosynthesis takes place, okay? तो ये हमने photosynthesis plant का leaf का main function हमने देखा था, leaf का structure भी देखा था बच्चों, बराबर है? The leaf has a midrib, the leaf has a midrib, the leaf has the petiole, okay? The leaf having the petiole, they are called as the leaf having petiole. हमने petiole देखा था. Petiole is nothing but it is accessory bud which connect leaf. It is a connecting link between a leaf and stem. बराबर है? Leaf और stem में का connecting link है. तो ये हमने लीफ के बारे में देखा था. देन वी हैव टेकन द वेरियस पार्ट्स ऑफ लीफ, जैसे लीफ लैमिना देखा था, उसे लीफ ब्लेड भी कहा जाता है, बराबर है? देन नाउ टुडे वी हैव टू स्टार्ट द लास्ट पार्ट ऑफ द फ्लावर्स प्लांट, दैट इज अ फ्लावर. वेरी इंटरेस्टेड पार्ट ऑफ द फ्लावर, ओके? फ्लावर, तो सबसे पहले फ्लावर इज नथिंग बट, फ्लावर इज अ मोस्ट अट्रैक्टिव पार्ट ऑफ द प्लांट of flowering plant. There are two types of plants on the earth. First is non-flowering plant. They are grouped into the lower plant. वो lower plant में group उनका classification किया है. जैसा non-flowering plants मैं बताता हूँ, mosses. Do you know mosses? These are the non-flowering plants. अपुष्प वनस्पति. Then algae is also non-flowering plant. Okay? Because algae body is thallus body. Therefore, algae belongs to the division Thallophyta, lower plants. There are three divisions of lower plants. The first division is division Thallophyta, then division Bryophyta, then third division Pteridophyta. These are the three divisions of lower plants. बराबर है? After that, higher plant जो भी है, angiospermic plant जो भी है, seed bearing plants जो भी है, वो प्लांट्स के दो डिवीजन है. पहला है जिम्नोस्पर्मी एंड देन एंजियोस्पर्मी, ठीक है? तो आज हम फ्लावर स्टार्ट करेंगे. फ्लावर इज द मोस्ट अट्रैक्टिव पार्ट ऑफ द प्लांट फॉर वेरियस इंसेक्ट, फॉर वेरियस एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन बीइंग आल्सो. बिकॉज विच पार्ट ऑफ द फ्लावर स्टूडेंट अट्रैक्ट्स by human being, the petals of flower are brightly colored, okay?
In some flower the color of petal is white. It means it is colorless. कुछ फ्लावर कलरलेस होते हैं, वाइट होते हैं, बट जनरली मोस्ट ऑफ द प्लांट्स के जो भी फ्लावरिंग प्लांट्स के फ्लावर है उसमें जो है तो ब्राइटली कलर्ड फ्लावर होते हैं फॉर अट्रैक्टिंग इंसेक्ट्स, वेरियस बायोटिक एजेंट फॉर पॉलिनेशन प्रोसेस. हम पॉलिनेशन भी देखने वाले हैं. सो फर्स्ट वी हैव टू स्टार्ट द डेफिनेशन ऑफ फ्लावर. वेरी सिंपल स्टूडेंट, डेफिनेशन ऑफ फ्लावर वेरी सिंपल. Flower is a highly modified. Flower is a highly modified reproductive condensed shoot. All of you know the meaning of shoot. There are two system in plant. First is shoot system, another is root system. Generally, root system develops inside the soil generally, and shoot system develops above the soil in the air. Brother, flower is a highly modified reproductive condensed shoot, mainly designed or developed for reproduction in plant. This is the definition of flower. Define flower. What is flower? Flower is a highly modified condensed reproductive shoot which is specially or mainly designed or mainly developed for which purpose? For reproduction, sexual reproductions. It means pollination. वो हम pollination भी points ये लेक्चर के लास्ट में देखने वाले हैं एट द इन द एंडिंग ऑफ टॉपिक. ओके, सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ फ्लावर, वेरी सिंपल. देन वी हैव टू गो ऑन द सेकंड पॉइंट. इन डिफरेंट प्लांट्स फ्लावर वेरी इन शेप, साइज एंड कलर. बराबर है, देर आर सो मेनी फ्लावरिंग प्लांट्स एंड देर इज अ बायोडाइवर्सिटी इज सीन अमोंग द फ्लावरिंग प्लांट्स. वॉट इज बायोडाइवर्सिटी? द वेरिएशन और डिफरेंसेस which are observed in the flowering plants. Various flowering plants size mein hai, then color mein hai, petals ka color hai, and then the shape of flower. Okay, now students, after completion of definition we have to go on the typical flower. Barabar hai, typical flower. To typical flower hame sabse pehle jo hai, टिपिकल फ्लावर वी हैव टू डिस्कस अबाउट द टिपिकल फ्लावर. एक कॉमन टिपिकल फ्लावर हमें उसका स्ट्रक्चर पढ़ना है आज के लेक्चर में. द टिपिकल फ्लावर कंसिस्ट ऑफ अ स्टॉक. डू यू नो स्टॉक? एंड विच इज कॉल्ड एज पेडीसील. एंड पेडीसील जॉइंस इट टू द स्टेम. इट मीन्स पेडीसील इज द कनेक्टिंग लिंक बिटवीन स्टेम एंड फ्लावर. Pedicel is the connecting link between stem and flower. But student, in some plants pedicel is absent. Such plants are called as the sessile. Barabar hai, sessile flower without stalk. Jo plant mein stalk hi nahi hota hai, directly leaf attach hote hai branch ko, aise plants ko sessile flower, aise flower ko kehte hai. बराबर है, चाइना रोज का फ्लावर कैसा है बच्चों? हिबिस्कस, रोजा साइनेंसिस का. तो पेडिसिलाइड फ्लावर इज अ फ्लावर हैविंग अ स्टॉक. बराबर है, फॉर एग्जांपल चाइना रोज. ओके, इज इट क्लियर? नाउ स्टूडेंट्स, आई एम ड्रॉइंग द जनरल स्ट्रक्चर ऑफ टिपिकल फ्लावर. ओके, सबसे पहले डेफिनेशन हमने देखा है. Then we have to go on the structure of typical flower. Typical flower का हमें structure देखना है. First of all, students,
This is the thalamus of a flower. Thalamus. What is thalamus? This thalamus is also known as student receptacle. The another name for thalamus is receptacle. Thalamus. This part is thalamus and this is the pedicel. Stalk of flower is called pedicel. तो हम फ्लावर ऐसा ड्रॉ कर रहे हैं. सबसे पहले हमें थैलेमस ड्रॉ करना है. बिकॉज थैलेमस इज अ प्लेटफॉर्म. थैलेमस इज अ साइट और प्लेटफॉर्म ऑन विच फोर डिफरेंट वॉल्स ऑफ फ्लावर डेवलप और अराइजेस. बराबर है. थैलेमस या फिर रेसिप्टेकल फ्लावर का ऐसा पार्ट है बच्चों जहां से चार फ्लावर के जो है वॉल्स मेंबर जो है डेवलप हो जाते हैं. हम वन बाय वन देखने वाले. फर्स्ट मेंबर इज सेपल, देन पेटल, देन स्टेमन एंड देन पेस्टिल. ओके, ये हम वन बाय वन देखने वाले हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल हमने थैलेमस ड्रॉ किया है. देन वी हैव टू ड्रॉ द सेपल. वी हैव टू ड्रॉ द सेपल. These are generally green in color. Sepals are green in color. These are the sepals. Sepals. Okay. After sepal, then we have to draw the gynoecium or the female part of the flower. This is the swollen part of gynoecium. This is the stigma of female part. This is the elongated part, style, and this is ovary. Then, after completion of sepal, sepals are green in color, okay? Then, we have to draw the petals. Okay, we have to draw the petals. All of you know the petals. जिसे हम पाकड़ा कहते हैं. Petals are attractive in nature. तो petals जो है बच्चों वो attractive है. This is the petal of flower. Petal of a typical flower. देखिए बच्चों जो भी thalamus है यहाँ पे, this thalamus acts as a platform or site or a place where sepal, then petal, then अभी हम stamens भी draw करने वाले हैं. यहाँ से ही draw करने वाले हैं stamens. These are the stamens. Male part of the flower. These are the stamens. तो हम इसे ऐसा भी बता सकते. This is the fertile part which is called as anther. Then this is the filament. Anther filament होता है और एक होता है connective. तो ये जो है मिला के बच्चों stamen तैयार होता है. Male part of flower. Stamen. Okay. And this is stigma, style and ovary. इससे जो है पिस्टिल तैयार होता है. दिस इज द फीमेल पार्ट ऑफ द फ्लावर. इज इट क्लियर स्टूडेंट? एनीबडी हैव डाउट? ओके, उसके बाद जो है हम और कुछ स्टेमन्स ड्रॉ करेंगे. वी हैव टू ड्रॉ द स्टेमन्स. ओके, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ टिपिकल फ्लावर. नाउ वी हैव टू एक्सप्लेन द स्ट्रक्चर ऑफ टिपिकल फ्लावर. देखिए सबसे पहले हम लेंगे बच्चों, सबसे पहले है सेपल्स. बराबर है सेपल. बिफोर सेपल तो पेडिसिल मैंने पहले ही बता दिया है. इन सम फ्लावर स्टॉक इज प्रेजेंट इन फ्लावर, देन सच फ्लावर इज कॉल्ड एज पेडिसिलेट फ्लावर. जैसे चाइना रोज है. देन इन सम फ्लावर द
Pedicel is absent. Stalk of flower is called pedicel. Such flower are called as sessile flower. ऐसे flower को sessile flower कहा जाता है. यहाँ पे pedicel है. Stalk of flower is called pedicel. तो सबसे पहले जो है हम thalamus के बारे में discuss करेंगे. Why? Because thalamus is a platform or site from where four floral whorls. First is sepal, another is petal, then stamen and then pistil. Okay, this is the complete flower. What is mean by complete flower? The flower having the four whorls. First sepal, then petal, then stamens and pistil. These are all collectively, if are present in a flower, then such flower is called as complete flower. Or it is also called as bisexual flower. ऐसे flower को bisexual flower भी कहा जाता है. दूसरा word है bisexual flower. Bisexual flower के बारे में इतना ही बताना चाहूंगा. Bi means two, sexual. Two sexes are present in a flower. First is the stamen, another is the pistil. ओके ऐसी जो भी फ्लावर में कंडीशन है ऐसे फ्लावर को हम कंप्लीट फ्लावर या फिर बायसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं. फॉर एग्जांपल चाइना रोज और हिबिस्कस. बराबर है. देन स्टूडेंट्स वी हैव टू स्टार्ट द थैलेमस. ओके सो थैलेमस इज नथिंग बट द अपर मोस्ट पार्ट ऑफ पेडिसिल इज वाइडर. ये पेडिसिल जो स्टॉक ऑफ फ्लावर है इसका अपर मोस्ट पार्ट, दिस इज द अपर मोस्ट पार्ट ऑफ पेडिसिल. व्हाट इज पेडिसिल? पेडिसिल इज द स्टॉक ऑफ फ्लावर. फूल का डेट है. बराबर है. तो ये वाइडर पार्ट जो होता है इसे हम थैलेमस कहा जाता है या फिर रेसिप्टेकल. द अनदर वर्ड फॉर थैलेमस इज रेसिप्टेकल. ओके देन नेक्स्ट ऑन द टॉप ऑफ थैलेमस, दिस इज द थैलेमस, दिस इज नॉट थैलेमस, दिस इज द पेडिसिल. ऑन द टॉप ऑफ थैलेमस देर आर फोर फ्लोरल वॉल्स अराइजेस और डेवलप. बराबर है. सो फर्स्ट इज सेपल स्टूडेंट, दिस इज सेपल. सेपल्स आर जनरली ग्रीन इन कलर एंड दे बींग टेक पार्ट इन फोटोसिंथेसिस. सबसे मेन प्लांट का पार्ट फोटोसिंथेसिस का लीफ ही है बच्चों. बट दीज सेपल्स ऑल्सो टेक पार्ट इन फोटोसिंथेसिस इन वेरी लेस अमाउंट. बराबर है. बिकॉज दे बींग ग्रीन इन कलर. तो सेपल्स के बारे में हम यह कहेंगे. पहला पॉइंट हमें फ्लावर में जो है आउटर मोस्ट से इनर जाना है. सेपल के बारे में क्या कहना चाहेंगे? इट इज द आउटर मोस्ट वॉल ऑफ फ्लावर. सबसे बाहर का फ्लावर का वॉल है, मेंबर है. आउटर मोस्ट वॉल ऑफ फ्लावर इज कॉल्ड सेपल. देन सेपल्स प्रोटेक्ट द फ्लावर. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ सेपल? दीज सेपल्स बीइंग ग्रीन इन कलर दे टेक पार्ट इन फोटोसिंथेसिस एंड ऑल्सो प्रोटेक्ट द फ्लावर ड्यूरिंग द बर्ड कंडीशन और बर्ड स्टेज. जब फ्लावर बर्ड कंडीशन में होता है तो वो कंडीशन में फ्लावर को प्रोटेक्ट करने का कार्य सेपल करता है. देन एंड इट ऑल्सो सपोर्ट द पेटल्स व्हेन फ्लावर इज ब्लूम्स. जब फ्लावर ब्लूम होता है तो पेटल्स को ये सपोर्ट करता है. द वॉल फॉर्म्ड बाय सेपल इज नोन एज कैलिक्स. वॉल फॉर्म्ड बाय सेपल इज कैलिक्स. उसे कैलिक्स भी कहा जाता है. द अनदर वर्ड फॉर सेपल इज कैलिक्स. सो दिस इज द फर्स्ट वॉल ऑफ फ्लावर. देन स्टूडेंट वी हैव टू गो ऑन द सेकंड. हम दूसरे वॉल की तरफ जाएंगे. आफ्टर दिस इज द आउटर मोस्ट वॉल ऑफ फ्लावर. हमें आउटर मोस्ट से इनर जाना है फ्लावर में. तो इसके बाद जो है तो कौन सा है बच्चों? ये जो है इसे हम क्या कहेंगे? पेटल्स. क्या कहेंगे? पेटल्स. सेकंड इज पेटल्स. पेटल इज द सेकंड इनर टू सेपल पेटल्स. इनर टू सेपल देर इज अ पेटल. पेटल्स होते हैं. बराबर है. पेटल्स आर ब्राइटली कलर्ड जनरली. ये पेटल्स कैसे होते हैं? ब्राइटली कलर्ड.
they are attractive for various biotic agents. For example, honeybees, insect, butterflies, birds, some animals. बराबर है. तो ये पेटल जनरली ब्राइटली कलर्ड होते हैं और कुछ फ्लावर में जो है वाइट कलर अगर होता है तो वो कलरलेस फ्लावर है. ठीक है, पेटल्स के बारे में इतना हम देखेंगे. देन स्टूडेंट, पेटल्स में भी वाइट और ब्राइटली कलर्ड एंड ऑफ्टन सेंटेड टू अट्रैक्ट द बायोटिक एजेंट्स. बराबर है, पेटल जो है सेंट प्रोड्यूस करते हैं. बराबर है, टू अट्रैक्ट द इंसेक्ट्स बर्ड्स फॉर पॉलिनेशन. ओके, पॉलिनेशन हम देखने वाले हैं. द वर्ल फॉर्म्ड बाय पेटल इज कॉल्ड वर्ल फॉर्म्ड बाय पेटल इज कॉल्ड करोला. उसे क्या कहा जाता है? करोला. द अनदर नेम फॉर पेटल इज करोला. इसे क्या कहा जाता है? करोला. नाउ स्टूडेंट्स, वन मोर पॉइंट इज रिमेन. दिस सेपल्स एंड पेटल्स कलेक्टिवली नोन एज द नॉन इसेंशियल वर्ल ऑफ फ्लावर. नॉन इसेंशियल वर्ल और एक्सेसरी वर्ल ऑफ फ्लावर. एक्सेसरी वर्ल. व्हाई दे आर कॉल्ड नॉन इसेंशियल? बिकॉज सेपल्स एंड पेटल्स डज नॉट टेक पार्ट इन द रिप्रोडक्शन, स्पेशली इन द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और इन द पॉलिनेशन. बराबर है, इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं, डायरेक्टली नहीं होते, इसीलिए इनको एक्सेसरी वर्ल कहा जाता है. वर्ल का मतलब मेंबर है, या फिर नॉन इसेंशियल वर्ल या फिर नॉन रिप्रोडक्टिव वर्ल कहा जाता है. सो वी हैव कंप्लीटेड स्टूडेंट टू वर्ल्स ऑफ फ्लावर, सेपल एंड पेटल्स. देन वी हैव टू गो ऑन द रिप्रोडक्टिव वर्ल ऑफ फ्लावर और दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज द इसेंशियल वर्ल ऑफ फ्लावर. अभी हमें देखना है इसेंशियल वर्ल कौन से है, इसेंशियल और रिप्रोडक्टिव वर्ल ऑफ फ्लावर. फर्स्ट इज स्टेमन. स्टेमन हमें पहले देखना है. दिस इज द स्टेमन विच अराइजेस फ्रॉम द बेस ऑफ थैलेमस और सॉरी टॉप ऑफ द थैलेमस. ये टॉप ऑफ द थैलेमस से डेवलप हुआ है. पहला पॉइंट, इट इज द मेल पार्ट ऑफ फ्लावर. पहला पॉइंट है ये, फ्लावर का मेल पार्ट है. Also called, androecium. The another name for stamen is androecium. इसे androecium कहा जाता है. Then inner to petal, inner to petal. हम flower में outer से inner जा, inner to petal. Stamen is there और androecium is present. This androecium, each stamen consists of three parts generally. The first part which is bilobed. ये anther कैसा होता है? Bilobed anther होता है, having the two lobes. Bilobed anther. This is the fertile part of the stamen. What is mean by fertile part, student? If we are taking a transverse section of stamen, अगर हम ये स्टेमन, आई एम ड्रॉइंग द स्टेमन हियर, यहाँ पे मैं स्टेमन ड्रॉ करता हूँ. दिस इज द स्टेमन एंड दिस इज द एंथर, फर्टाइल पार्ट. बराबर है, एंड दिस इज द कनेक्टिव. तो देखिए बच्चों, जब हम इसका टीएस लेंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन, इसे अड़वा छेद लेंगे, तो यहाँ पे जो है फोर पोलन सैक्स होती है. देर आर फोर पोलन सैक्स. इन फोर पोलन सैक्स पोलन ग्रेन्स आर प्रोड्यूस्ड. पोलन ग्रेन्स या फिर उसे माइक्रोस्पोर भी कहा जाता है. तो इसीलिए एंथर को फर्टाइल पार्ट कहा जाता है. देन फिलामेंट एंड देन कनेक्टिव, थर्ड पार्ट. ओके, नाउ द फिलामेंट्स आर अटैच्ड टू द थैलेमस. ये जो फिलामेंट है बच्चों, स्टेमन के थैलेमस को अटैच है. क्यों अटैच है? पहले ही बोला है, थैलेमस और रिसिप्टैकल एक्ट्स एज प्लेटफॉर्म और साइट और प्लेस फ्रॉम विच
four whorls of flower develops or arises. Then the anther contain pollen grains. Stamens are collectively known as androecium. Anther contain pollen grains, or they are also called as microspores. तो ये पहला essential whorl finish हुआ है बच्चों, stamen, very simple. Then we have to go on the gynoecium, second part, जिसे हम pistil कहते हैं, बराबर है? It is called pistil or carpel. कहाँ जाता है? तो पहला ही point बच्चों होगा, it is the female part of a flower. भी यहाँ पे मैं स्पेशली ड्रॉ करता हूँ. एक्चुअली ये कैसा होता है, फ्लावर के से निकाल के मैं ड्रॉ करता हूँ. दिस इज द स्टिग्मा, नॉच लाइक स्टिकी स्ट्रक्चर स्टिग्मा, देन दिस इज द स्टाइल एंड दिस इज द ओवरी. ओके, सोलन बेसल पार्ट ऑफ द पिस्टिल इज कॉल्ड ओवरी. दिस इलोंगेटेड पार्ट इज स्टाइल एंड द शॉर्ट नॉचड एंड स्टिकी पार्ट इज कॉल्ड स्टिग्मा. ये जो है फिगर बच्चों, जैसा हमने यहाँ पे एंथर का निकाला है वैसा ही यहाँ पे गाइनोशियम या फिर उसे पिस्टिल कहा जाता है. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज गाइनोशियम. गाइनोशियम भी इसे कहा जाता है, द अनदर नेम. देन द नेक्स्ट नेम इज कार्पेल. कार्पेल भी इनको कहा जाता है, बराबर है? नाउ दिस पिस्टिल कंसिस्ट ऑफ स्टिग्मा स्टाइल एंड ओहरी. स्टिग्मा स्टाइल एंड ओहरी. नाउ वी हैव टू गो ऑन स्टूडेंट द फंक्शन ऑफ स्टिग्मा. ओके, हम इसके बाद पॉलिनेशन देखने वाले हैं बच्चों. व्हेन पॉलिनेशन टेक्स प्लेस